हेलो फ्रेंड्स, आज हम लौंग की गोलियां और सूट गंठोड़े, काली मिर्च और लौंग पाउडर, यह चारों की 2 टाइप की गोलियां मैं बता रही हूँ। फरवरी महीना है, सुबह ठंड, दोपहर को गर्मी, तो सभी की अभी सर्दी खांसी के प्रॉब्लम्स आ रहे हैं। तो मैं फ्रेंड्स की डिमांड पर यह मैं गोलियां बना के डाल रही हूँ, जो हमारी गले की खिचखिच को तो दूर करता ही है, लेकिन हमारी इम्यूनिटीज़ को भी बढ़ाता है। आइए हम इसे बनाते हैं। यह 15 ग्राम जितनी लौंग है कि आधा कप में गुड़ लिया है। हमने रोटी बनाने वाला लोहे का तवा ले लिया है, उसमें हम यह लौंग डाल देंगे और गैस चालू किया। इसे दबा के अच्छे से सेक लेंगे। यह अच्छे से सीख रहे हैं और थोड़ा, और ये सब फूल गया अच्छे से। हम गैस इसी टाइम पे बंद कर देंगे और तवे पे थोड़ी देर इसे और सेकने देंगे। बस हमें इसे इतना ही सेकना है, इसे कंप्लीट ठंडा होने देंगे। यह ठंडा हो गया, हम इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे। ये कंप्लीट ठंडा होने देंगे। इसे हम खलबत्ते की मदद से कूट लेंगे। इतना बारीक कर लेंगे। हमने एक कढ़ाई ली है, इसमें हमने गुड़ डाल दिया। हमने गैस चालू कर लिया है। यह बिना केमिकल का गुड़ है। हम गैस थोड़ा स्लो करेंगे। इसमें बड़े बब्बल आने चालू हो गए हैं। हम तभी इसे चेक करेंगे। देखिए, बहुत आसानी से निकल रहा है। हम गैस टर्न ऑफ कर रहे हैं। यह हमारा गुड़ का पाक अच्छे से बन गया है। लौंग का पाउडर बना के रखा है, वो डाल देंगे। इसे गुड़ में अच्छे से मिक्स कर लेंगे। गरम गरम में ही हम मोल्ड में डाल देंगे। मैंने यह सिलिकॉन मोल्ड ले लिया है, भर के डालिए। प्रोसीजर आप थोड़ा फास्ट करिए। इसे अच्छे से टैप कर लेंगे और एक साइड में रख देंगे। जो बिस्किट वगैरह में आता है रेपर में, वो मोल्ड ले लिया है। इस तरह आप छोटी थाली में भी आधा आधा चम्मच डाल के गोली बना सकते हैं। सब मोल्ड तैयार कर लिए हैं। इसे कंप्लीट ठंडा होने देंगे। कंप्लीट ठंडी हो गई है। यह बहुत इजीली डिमोल्ड होगी। आप देखिए, यह हमने सारी गोलियां डिमोल्ड कर ली है। देखिए आप, इस तरह हमने यह 3 अलग अलग साइज की गोलियां बना ली है। 4 हफ्स की एक गोली बना रहे हैं। यह भी सर्दी खांसी के लिए एकदम अच्छी गोली है और इससे हमारे खिचखिच तो दूर करता है, लेकिन इससे हमारी इम्यूनिटीज भी बढ़ती है। आधी कटोरी मैंने गुड़ ले लिया है। यह केमिकल बिना का गुड़ है। 2 छोटी चम्मच लौंग को सेक कर उसका बारीक चूरा कर लिया है। 1 चम्मच जितना काली मिर्च का पाउडर ले रहे हैं। 1 चम्मच भर के पिपरामुल का पाउडर है, इसे हम गंठोड़े का पाउडर बोलते हैं। यह 1 चम्मच भर के सूंठ का पाउडर है। हमने एक कढ़ाई ले ली है जो भारे तले की है और गैस चालू कर लिया। आधी कटोरी गुड़ डाल दिया। आधा चम्मच पानी डालेंगे। इसे अच्छे से मेल्ट होने देंगे। हम गैस थोड़ा स्लो करेंगे।
इसे हम चेक करेंगे। हमने कट ये अच्छे से बन गया, का पाक तैयार हो गया। हमने जो काली मिर्च, सूट गंठोड़े का पाउडर और लौंग का पाउडर, ये सब हम एक साथ डाल देंगे और इसे मिक्स कर देंगे। यह कंप्लीट तैयार हो गया है। इसे थोड़ी देर हम ठंडा होने देंगे। बाकी के हम स्टील की थाली में डाल देंगे। इसे कुछ ग्रीस करने की ज़रूरत नहीं है। इस तरह हमारी कुछ गोलियां थाली में बन गई है और हमने थोड़ी सी मोल्ड में डाली हुई है। इसे हम कंप्लीट ठंडा होने देंगे। कंप्लीट ठंडा हो गया है, हम इसे डीमोल्ड करेंगे। यह देखिए इजीली हो रहा है। इस तरह हम सारे डीमोल्ड कर लेंगे। इस तरह हमारी यह 2 टाइप की गोलियां बन गई है। एक गोली सिर्फ लौंग के पाउडर से बनाई हुई है और दूसरी गोली लौंग, काली मिर्च, सौंठ और पिपरामुड़ के पाउडर से बनाई है। यह गोलियां कितनी झटपट तरीके से तैयार हो गई है। आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए, शेयर करिए। मैं सुधास किचन से सुधा शाह बोल रही हूँ। धन्यवाद। इसे प्लास्टिक के डब्बे में, एयरटाइट डब्बे में भर के बंद करके आप 15-20 दिन तक यूज़ कर सकते हैं।